पतंजलि का रिव्यू करने वाले हैं कि पतंजलि का जो ये मेडिकेटेड दंत कांति है कैसा है। ठीक है, तो फुल रिव्यू करेंगे हम लोग। और आइए देखते हैं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन यानी आपको पता चले। तो आइए देखते हैं। ठीक है, तो ये पतंजलि का ये वाला कोड है। ये कोड का मतलब होता है कि इसमें जो भी चीज़ें यूज हुई है नेचुरल हुआ है। पतंजलि आर फॉर रजिस्टर्ड है ये, बट इसमें भी केमिकल यूज हुआ है। ऐसा नहीं कह सकते कि विदाउट केमिकल का इन्होंने बनाया हुआ है। ठीक है, अगर आपके दांतों से खून आता है उसमें भी ये काम करेगा। उसके बाद ये कह रहे हैं कि हर्बल कंपोजिशन में रिजल्ट चेंज, यानी कि ये कह रहे हैं कि हर्बल कंपोजिशन है। ठीक है, इसके रिजल्ट्स में मतलब कलर्स में और उसमें चेंजेस आ सकते हैं, लेकिन इसके रिजल्ट में कोई चेंजेस नहीं आएगा। भारत में निर्मित, मेड इन भारत। इसको करते हैं हम ओपन। थोड़ा सा सब चीज़ तो ठीक है, लेकिन पतंजलि का यही है कि इनके जो पैकेजिंग है वो फैंसी नहीं। बाकी सब चीज़ तो ठीक है, लेकिन इनकी जो पैकेजिंग है वो फैंसी नहीं है। आई थिंक इनको फैंसी करना चाहिए था। और ये पतंजलि का ये है पैक दंत कांति। अब देखिए इसमें जो इन्होंने कलर यूज किया है, इस पे क्या लिखा हुआ है ये भी समझ में उतना नहीं आता, मतलब उतना प्रोमिनेंट नहीं है इस पे जो टाइपोग्राफी की गई है। ठीक है, बाकी ये तो ठीक है, ये समझ में आ रहा है। ये भी कोई मतलब नहीं है, ये भी अगर मतलब डिजाइनिंग और ये सारी थोड़ी इनको करनी चाहिए। दंत कांति मेडिकेटेड का जो इंग्रेडिएंट्स है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। इसमें है हल्दी, वज्रदंती, बेदांग, नीम, बबूल, पुदीना, तोमर, लवंग, जेलवेस। जेलवेस क्या है ये हमें भी नहीं पता है। ठीक है, कलर ब्रिलियंट ब्लू, FCF है। प्रिजर्वेटिव क्या है, सोडियम बेंजोएट। सोडियम बेंजोएट एक प्रिजर्वेटिव होता है, यूज होते हैं, कॉफ सिरप वगैरह हो गया, इसमें भी इसको यूज किया जाता है। देखिए अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं। हेल्थ प्रोटेक्ट अगेंस्ट कैविटीज। ठीक है, ये आपको जो कैविटी होता है, जो दांतों में पीलापन हो जाता है और वाइट वाइट सा, मतलब उसकी इसको प्रोटेक्ट करता है, फाइट जर्म्स जो कीटाणु होते हैं उनसे आपको। ये मेंटेन ओरल हाइजीन, ये आपको जो ओरल यानी मुंह के अंदर का जो है उसको हाइजीन यानी क्लीनिंग थोड़ा सा मेंटेन रखता है। यूजफुल इन इम्प्रूविंग हॉट एंड कोल्ड सेंसेशन, गिविटिंग टूथेक। ये कह रहे हैं कि ये आपको इम्प्रूव करेगा कि अगर आप कुछ खाना खाते हैं तो आपको ठंडा गर्म लगता है, सेंसेशन होता है, तो उसमें भी ये आपको, अगर दांत में दर्द है उसके लिए है। इम्प्रूव बैड ब्रीथ, अगर बहुत सारे लोगों को मतलब जो गुटखा पान प्लीज मत खाइए, उससे आपको बहुत ही बैड ब्रीथ आती है, यानी कि मुंह से बदबू आती है, मुंह से बास आता है वो, मतलब उससे भी आपको ये राहत देगा। लेकिन देखिए क्या है कि ये ठीक है ये कुछ टाइम के लिए, लेकिन अगर आपको पेट के अंदर से बैड ब्रीथ आ रही यानी सांस आ रहा है तो गैस की प्रॉब्लम से भी होता है, तो उसकी वजह से भी हो सकता है। प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम द स्पॉन्जी एंड ब्लीडिंग गम्स, अगर आपके मसूड़े जो हैं वो फूल गए हैं, स्पॉन्जी हो गए हैं और उससे ब्लीडिंग आती है, तो उससे भी ये राहत देता है। इसको यूज कैसे करना है, टू बी यूज द मॉर्निंग एंड बिफोर बेड टाइम। ये कह रहे हैं कि सुबह और शाम आप यूज कीजिए इसको सोने से पहले, विथ सॉफ्ट टूथब्रश as directed by the dental physicians. Clean teeth with the dental cream. Massage gum tightly with the cream and brush. Not recommended for the child below 7 years. ये कह रहे हैं कि 7 साल से कम उम्र के बच्चों को यूज करने के लिए मत दीजिए। अब क्यों मत दीजिए भाई, क्योंकि इन्होंने
बाकी सब चीज़ तो ठीक है, लेकिन कुछ तो इन्होंने ऐसा केमिकल वगैरह डाला हुआ है, जैसा कि आप ये 3 देख सकते हैं, जो कि इन्होंने लिखा है। बाकी क्या नहीं लिखा वो तो नहीं पता मुझे, तो इसलिए आप बच्चों को यूज करने के लिए मत दीजिए। बाकी इसका रिव्यू देखिए 5 स्टार। बाकी लोग वेटिंग भी कर रहे हैं इस प्रोडक्ट का, आप इनके साइट पे देख सकते हैं। बाकी इनका ये भी है, दंत कांति सिर्फ है, दंत कांति रेड है, बहुत सारा चीज़ है इनका। तो ये था इसके इंग्रेडिएंट्स, जैसा कि आप देख सकते हैं। बाकी इनके वेबसाइट्स पे जो भी मतलब प्रोडक्ट्स हैं, वो सारे प्रोडक्ट अगर मेरे को जैसे जैसे टाइम मिलेगा मैं मंगाऊंगा, तो आपको इसका रिव्यू करके बताता रहूँगा। बिल्कुल रियल रिव्यू होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा कि कुछ फेक। जो जितना पता है मुझे, जितना मुझे आता है या जितना मैं जानता हूँ, उतना ही आपको बताऊंगा। और मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि कोई भी यूट्यूबर बहुत बड़ा डॉक्टर, बहुत बड़ा साइंटिस्ट नहीं होता है, तो आप इस बात का ख्याल रखें और आंख बंद करके किसी पे भी विश्वास मत करें। अपना भी थोड़ा दिमाग लगाएं, अपना भी थोड़ा रिसर्च करें कि जो यूट्यूबर है या जो यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे हैं वो क्या सही डाल रहे हैं या सिर्फ व्यूज या बस मतलब ऐसे ही डाल रहे हैं। तो कृपया एक बार आप अपने से खुद से भी जांचें परखें और फिर आगे देखते हैं इसका ओपन करके प्रोडक्ट का देखते हैं। ये है। अब देखिए इसमें आप जैसा कि देख पा रहे होंगे, इसके ऊपर एक कैप होनी चाहिए। कैप होता है या सील होता है, कुछ ऐसा मतलब होना चाहिए था। मान लीजिए कि मैं इसको यूज करके ये ठीक है, और मैं इसको फिर से बंद कर दूँ तो क्या पता चलता है। तो कैप तो होनी चाहिए मेरे ख्याल से। बाकी ओवरऑल वाज इसका देखिए ये कलर है ब्लू सा, ठीक है, और विस्कोसिटी भी इसका ठीक है। इसका टेस्ट जो है पहले का जो क्लोजअप नहीं आता था, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट है। टेस्ट वाइज भी वैसा ही है। तो इसका जो